मैंने देखा ये बंदा सफेद मोजे पहनकर जापान की सड़कों में घूम रहा है और पूरे 10 मिनट चलने के बाद भी इसके मोजे इतने गोरे कैसे। तो चलो अब इसे इंडिया में ट्राई करके देखते हैं। ये रही मेरी चमचमाती हुई सॉक्स और ये रही इंडिया की सुंदर रोडें। तो जल्दी जल्दी से मैंने अपने जूते निकाले और सॉक्स पहन लिए। भाई क्या लगता है मेरे सॉक्स जिंदा बच भी पाएंगे? भाई सॉक्स का तो पता नहीं, बट एक साथ लाइक सब्सक्राइब करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। अगर यकीन नहीं होता तो करके देख लो। फिर मैं अपने मौत का सफर शुरू करता हूँ एंड आगे चलते ही एक पत्थर चुभ गया। उसके बाद मैं चलता रहा। भाई मैं कहीं चलते चलते जापान ना पहुंच जाऊं। आगे कई तरह की मुश्किलें आई बट मैं तब भी चलता रहा। भाई वो बंदा तो 10 मिनट चल गया बट मेरी तो 1 मिनट में ही पड़ गई। और जैसे तैसे 10 मिनट चलने के बाद मुझे लग रहा है मेरा सॉक्स की तो बिल्कुल हालत खराब हो गई। और एंड में देखा एक मोजा तो फट भी गया था एंड सच में इसके तो आर पार दिखने लग गया था।